आज हम लेटर वी के बारे में पढ़ेंगे कि हमें कौन सा साउंड देता है। तो जब आप वी को प्रोनाउंस करें तो अपने अपने माउथ के अंदर थोड़ा वाइब्रेशन क्रिएट कर दें, लाइक वी, लाइक फॉर एग्जांपल वैल्यू, like for example vibration, we call it value. Why we call it value? Where? Because vibration will be created inside your mouth. And ये जो हमारे पास वी साउंड है ये थोड़ा नकल शुदा है, मतलब इफ की तरह हम प्रोनाउंस कर देते हैं, लेकिन यहाँ पर वाइब्रेशन क्रिएट होनी चाहिए। जिस तरह हम एफ का साउंड पा से कर देते हैं, फा, लाइक ओपन, योर लिप्स मस्ट बी ओपन, सो सेम इज द केस वी में भी वही कर देना आपने। और जब पी का आप प्रोनाउंसिएशन करें तो ये फा की तरह होगा, मतलब आपके लिप्स जो हम होंगे वो क्लोज होंगे। तो close lips, open lips, and open lips, but remember there will be vibration inside your mouth, like that sound will be just created there.